हम जो खाना खाते हैं। तो जब कॉलेज डेज में जब आपके लिमिटेड पॉकेट मनी होता है, सो व्हाट वाज द काइंड ऑफ स्ट्रीट फूड यू यूज्ड टू हैव? ब्रेड पकौड़ा, ऐसा वही कैंटीन में ब्रेड पकौड़ा मिलता था लोहे के टेबल पे, और चाय साथ में। तो कॉफ़ी नहीं थी यहाँ पे कॉलेज में, हंसराज कॉलेज में था मैं, तो आई थिंक वो ब्रेड पकौड़ा बड़ा फेमस होता था एक चटनी के साथ हंसराज कॉलेज का। तो बारिश हो रही है और मैं कहूँ पकौड़े तलो। आई एम नेवर ऑन अ डाइट इवन व्हेन आई वर्क आउट एक्चुअली, बिकॉज मेरा खाने का सिस्टम बहुत अच्छा है। मैं दिन में एक बार खाता हूँ, फिर अगले दिन खाता हूँ, तो मैं 12-16 घंटे में सिर्फ 2 बार खाता हूँ। और मैं बीच में कुछ नहीं खाता। मेरा डिसिप्लिन नहीं है, लेकिन मेरी आदत वैसी हो गई। सो मैं खा लेता हूँ, मुझे जो दे दिया